बैठना होता है। फिर से मैं लोग ने यहाँ पे आप देख सकते हैं बारिश हो रहा है, बारिश का मौसम है। जो हमारा हाउस है तो यहाँ पे देखिए अभी पानी गिरता है, तो यहाँ पे बारिश हो रही है। पूरा रूम बंद है तो रोड चल रही है, तो पूरा एकदम बारिश ने पूरा माहौल गड़बड़ करती है। बारिश की वजह से न कहीं जा सकते हैं न आ सकते हैं, तो ज़्यादा हल्की बारिश हो रही है, मतलब चीज़ा बढ़ रहा है, बोले तो सिया जो है। तो हम चलते हैं, लाइट वाइट है, लाइट वाइट गाइस चली गई है। ओ पंखा भी चल रहा है, बंद हो रहा है।